आज फिर से माँ बेटे की रसोई में थारू से को स्वागत है। और आज मैं एक बहुत ही अच्छी चीज बनाना सिखाऊंगी, रही पर थोड़ा सा ध्यान दियो। मैं अब बनाऊंगी नींबू और गिलोय को काटो। इम घेरूंगी मैं 2 गिलास नींबू और गिलोय का काटा का बनाऊंगी और 3 गिलास मैं पानी ऐड करूंगी। ये 3 और नींबू और गिलोय को काटो बनाऊं हूँ। और ये अच्छी चीज मैं ऐड करूंगी और ध्यान से देखियो। और बुखार में, जुकाम में, खांसी में और यो सांस में बहुत ही है जो लाभदायक है। वो पानी में बॉईल करने के लिए लिख चढ़ा दियो है। 3 तो मैं लौंग लेनी है, 4 से 5 काली मिर्च लेनी है। देखिए ये काली मिर्च ली, 3 ये इलायची ली है, हरी इलायची ली है। अभी मैं घेर दी आन कुटूंगी मैं। और ये कुटकी डालनी है ना, साबुत नहीं डालनी है। अभी यहाँ लौंग, इलायची, काली मिर्च में अच्छी तरीके से 3-4 चीजें ने कूट लेनी है। और कूट की वो पानी बॉईल हो गया। अब देखियो गुलगुला उछलने लगा ही। अभी वो लौंग इलायची में इम डाल दूंगी। ये अजवाइन है आधी चम्मच, अभी के मैं बॉईल होने के लिए डाल दूंगी। दालचीनी है, अभी मैं के मायने भी घेर दूंगी। दालचीनी को टुकड़ा भी घेर दूंगी। यो हल्दी को टुकड़ा है वो भी मैं ही डाल दूंगी। बॉईल होने दो अच्छी तरीके से। लियो गिलोय को टुकड़ो है, इन मैं कूटूंगी। गिलोय की लकड़ी है या गिलोय की बेल की लकड़ी आली, इन मैं उबलन दो। कम से कम 10 मिनट तक इन्हें उबलन दो। और या आधी चम्मच चाय पत्ती भी वही के अंदर ही डाल दिए। अब बहुत ही करामा चाय है, बहुत ही कीमती चाय काटो बना गोयो। यानी एक बार पीता ही खांसी, जुकाम, बुखार निकल जाएगी। कि दवाई भी बढ़िया चीज है। इस तरीके से पकाओगा और बनाओगा ने तो ठीक रहेगो। अब देखो यो काटो और ये लौंग और ये पक चुकी है, कलर आ गया में सगड़ो। और ये बहुत ही स्वास्थ्य के लिए अच्छी चीज है। इसमें मैं डालूंगी अब चीनी। अब आ चीनी एक नींबू लियो है मैं, ये मैं नींबू निचोड़ूंगी। लास्ट में नींबू निचोड़ना है सारी चीज पकने के बाद में। अब 10 मिनट तक तो काटो पक्की तैयार हो गया। अभी मैं निचोऊंगी लास्ट में। और नींबू जूस और स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। कोई के भी जुकाम सर्दी है तो यो काटो, रात में एक बार पी के जरूर सोयो, बहुत लाभदायक है। अब यह देख लिया चाप पक गई, कलर आ गया एकदम। अब उतार देनी है। और चीनी में कम बत्ती हो तो डाल सके, मीठी कर सके, नहीं पियो जा तो इन दोबारा। या नींबू और गिलोय और ई की चाय थे एक बार पी की सो गाने रात में खानो खाने के बाद में सोना पानी पीनो नहीं है। और थारे ने आधी घंटा में भी आराम आ जाएगा। पूरी रात तक में खांसी नहीं आओगी, बुखार नहीं आओगी। और एक बार जरूर पी के देखियो दोस्तों, थे दोबारा बनाओगा और दोबारा कहोगा कि माने बोई काटो और बाई चाय चाहिए। गिलोय की बहुत टेस्टी है, बहुत स्वादिष्ट है।